अगर अहवाल वाकयात और माशरे की आदात और ज़रूरियात बदल जाएं तो अल्लाह रबु लज्जत ने इस दीन के अंदर ये खूबी रखी है कि शरी आकाम में भी रियायत और तब्दीली वाक़ हो जाती अब ये एक ऐसा बुनियादी कायदा है जो इल्म के बाप में तो मौजूद है मगर ज़माना गुजर गया हमारी सोचों से ये चीज़ मह हो गई जो पैमाने हमारे यहाँ इल्म के मुतदावल हैं उनमें ऐसे क़ायद इलमिया की गुंजाइश ही नहीं रही हमारी सोचों में इतनी तंगी आ गई है इतना तकैद हम इतने क़ैदी हो गए हैं तंग नजरी के, के दीन ने जो वसअत रखी थी उससे हमारी सोच भी महरूम हो गई हमारी ज़िंदगी भी इल्मी माहौल भी और इल्मी जो अहवाल हैं हमारे वो भी इससे खाली हो गए इसका नुकसान पूरे के पूरे दीन को और दीनी मामला को पहुंचा है और पहुंचता है इस्लाम एक अबी दीन है। इस पूरे तस्वर को और इस इल्म के कजिया को इस आया करीमा पे उसवार करते हैं जब अल्लाह बलिजत ने फरमा दिया कि आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया अकमल तो लक उन दीनों को उसका इकमाल हो गया दीन उस दिन अल्लाह पाक ने मुकम्मल फरमा दिया तो क्या उसी दिन और उसी ज़माने और उसी दौर के लिए किया ये क़यामत तक के हर दौर के लिए इसे मुकम्मल बनाया अगर क़यामत तक के हर दौर के लिए मुकम्मल है और इंसानी जिंदगी के लिए है तो इंसानी ज़िंदगी आज से चौदह सौ साल कबल यहाँ खड़ी थी अपने खवास अपने अहवाल अपनी ज़रूरियात अपनी कैफियात अपनी माशरती माशी और सियासी जरूफ़ व अहवाल के हवाले से चौदह सौ साल कबल यहाँ खड़ी थी क्या इंसानी ज़िंदगी चौदह सदियाँ बीत जाने के बाद उसी तरह जामद है या मुतहरक है बोलिए वहीं खड़ी है या तहर्रुक पजीर है वहीं खड़ी है या तगजर पजीर है अगर कहें कि इंसानी जिंदगी तगैयर पजीर नहीं और तहर्रुक पजीर नहीं तो इसका मतलब है वो जामिद हुई और जिंदगी जामिद नहीं है तो अगर तहर्रुक पजीर है तो हर दौर की इंसानी जिंदगी के तहर के साथ अगर दीन के इल्म में भी तहरक न हो तो दीन हर जमाने में अकमल तो लकुम दीन अकुम का आइनादार नहीं रहता आप बात को समझें जिंदगी में तगैर होता रहे और दीन की तालीमत और आकाम में बदले हुए जमानों में किसी तगैर का इमकान न हो तो दीन और जिंदगी वो हर दौर में एक साथ नहीं चल सकते अगर उन्हें एक साथ चलना है तो फिर तगैर और तहरक की बुनियादी सलाहियत दीन के अंदर मौजूद होनी चाहिए फिर अतमम तो मती कि अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी तो दीन से बड़ी नेमत नहीं है अगर इंसानी जिंदगी किसी भी दौर में किसी इलाके में किसी मुल्क में किसी खित्ते में किसी जमाने के नए हालात में दीन से फैजियाब न हो सके तो दीन नेमत न रहा इंसानी ज़िंदगी के लिए अगर इंसानी जिंदगी और इंसानी मुआरा हर जमाने में उसी तरह दीन से फैजियाब याब न हो सके जैसे आकाल इस्लाम के अहद मुबारक में फैजियाब होती थी इंसानी ज़िंदगी और इंसानी मुआरा फैजियाब होता था दीन में इतनी सलाहियत थी कि उस दौर के माशरे को इकतसाब फैज़ होता था अगर वही फैज़ याबी इंसानी ज़िंदगी और माशरे को सारे ज़मानों में न हो तो उस ज़माने के लिए दीन ने मत न रहा तो दीन अगर हर जमाने में इंसान के और इंसान की जिंदगी के लिए मत है तो इसका मतलब है हर जमाने में जिंदगी यकसां तरीके से दीन से फैजियाब होने के काबिल रहे और वो यकसा तरीके से फैजियाब जिंदगी तभी हो सकती है कि अगर दीन का तहरक भी इंसानी जिंदगी के तहर के साथ साथ चल रहा हो दीन पीछे रुक जाए और जिंदगी आगे बढ़ती जाए तो वो नेमत नहीं रहता इंसानी जिंदगी के आपको ये कुलिया भी समझ में आ गया तीसरा फरमाया वरदी अदी तो लकुम इस्लामीना और मैंने तुम्हारे लिए दीन को इस्लाम को बतौर दीन बतौर निज़ाम जिंदगी पसंद कर लिया अब लकुम का के मुखातब सिर्फ सहबा कराम हैं य्यामत तक के तमाम मुसलमान हैं बोलिए क़्यामत तक, तक के लिए कि तमाम मुसलमान लक़ुम के मुखातब हैं जब हर दौर के मुसलमान मुखातब हैं इस क़लाम में इलाही के तो इसका मतलब है कि ये दीन हर दौर के मुसलमानों के लिए निज़ाम ज़िंदगी के तौर पर बरकरार रहना चाहिए और वो निज़ाम जिंदगी वो दीन नहीं बन सकता जो हर दौर के बदले हुए हालात और बदली हुई जरूरियात की कफालत न कर सके हर दौर की बदलती जरूरियात की कफालत अगर दीन न कर सके तो दीन उस दौर के लिए अल्लाह का मंतखब करदा निज़ाम नहीं रहता इसी वजह से अल्लाह रब्जत ने इरशाद फरमाया अल्लाह पाक ने जैसे दीन को चुना है वैसे तुम्हें चुन लिया है उम्मत मोहम्मदी और तुम्हारे ऊपर अपने दीन में कोई तंगी नहीं बनाई क्या मतलब कि दीन में वसअत रखी है और दीन में लचक रखी है जब फरमाया दीन में कोई तंगी नहीं बनाई तो इसका मतलब है तुम्हारे लिए अल्लाह ने दीन में वसअत और लचक रखी है और जब फरमाया कि अल्लाह पाक का इरादा यह है कि तुम्हें आसानी मुहैया फरमाए वो आसानी का इरादा फरमाता है और तुम पर तंगी का इरादा नहीं फरमाता तो अगर लचक हो तो आसानी होती है लचक न हो तो तंगी होती है आप बात को समझ गए ऐसा नहीं हो सकता कि लचक भी ना हो और कहें कि आसानी भी है तो आसानी लचक मांगती है और फिर इशाद फरमाया कि अल्लाह पाक ने तुम्हारे लिए तुम्हारे बोझ को तुम्हारी जिंदगी के बोझ को हल्का करने का इरादा फरमाया किस चीज में हल्का करना दीन पर अमल करने में दीन पर अगर आपके बाकी बोझ हल्के हों माशी बोझ हल्के हों सियासी बोझ हल्के हों खानदानी बोझ हल्के हों कारोबारी बोझ हल्के हों मगर दीन पर अमल करने का बोझ हल्का ना हो तो अल्लाह के सिरादे इरादे का माना क्या हो यदुल्लाफान अल्लाह पाक चाहता है कि तुम्हारे बोझ को हल्का करें यानी दीन पर अमल करना तुम्हारे लिए आसान बना दे क्योंकि इंसान के अंदर बुनियादी तौर पर कमजोरी है सबसे पहले नई वीडियोस को हासिल करने के लिए शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें